वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये हमारी होंडा की यूनिकॉर्न 150 और दोस्तों आज हम इसका जा रहे हैं शॉक एब्सॉर्बर चेंज करने। ये देख सकते हैं इसका ओल्ड शॉक एब्सॉर्बर मैंने दोस्तों न्यू लाया हुआ है, लेकिन दोस्तों सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे इसे निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों इसे निकालने के लिए देखते हैं क्या क्या खोलने पड़ेगा। सबसे पहले दोस्तों इसके साइड पैनल, टंकी, टायर वगैरह सब कुछ दोस्तों उतार के ले लेंगे। देन देखते हैं इसे कैसे निकालना है। चलो फटाफट से दोस्तों काम पे लग जाते हैं। दोस्तों मैंने जो है मेरे बाइक की दोस्तों टंकी, साइड पैनल और सीट भी दोस्तों निकाल दिया है। अभी दोस्तों बढ़ना है हमें शॉक एब्सॉर्बर की तरफ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये यहाँ ऊपर तक दोस्तों आया हुआ है। ये दोस्तों सीट टंकी के नीचे छुपा हुआ होता है। तो दोस्तों इसे अब हमें निकालना है। तो इस नट को हमें रिमूव करना पड़ेगा। देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो एक नट है ये वाला, इसे भी दोस्तों रिमूव करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसे रिमूव करने के लिए हमें टायर रिमूव करना पड़ेगा सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करते, टायर को निकाल लेते बाहर। अब दोस्तों टायर कैसे निकालना है ये अगर आपको नहीं पता तो दोस्तों एक सिंपल सा बता देता हूँ 2 मिनट के अंदर। ये दोस्तों सबसे पहले नट हमें खोलना है जो कि होता है ब्रेक का। ये दोस्तों 14 नंबर नट होता है, ठीक है। तो दोस्तों इसे निकाल लेना है बाहर। देन उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो नट होता है दोस्तों इसे भी रिमूव कर देना है। उसके बाद ये पट्टी बाहर निकलेगी एंड देन दोस्तों इसे रिमूव करना है ये वाले नट को। उसके बाद दोस्तों ये वाला एक्सल यहाँ से खींच लेना है बाहर। अपने आप दोस्तों टायर जो है वो हिलने लगेगा। देन उसके बाद आपको टायर को बाहर ले लेना है, ठीक है। इतना काम होने के बाद फिर दोस्तों डायरेक्टली हम शॉक एब्सॉर्बर को खोलेंगे और उसके बाद दोस्तों सीधा सीधा मैं आपको नया शॉक एब्सॉर्बर लगा के यहाँ पे चेक करेंगे कि क्या होता है। क्योंकि ये गाड़ी का दोस्तों सस्पेंशन का बहुत इशू दे रही है। बहुत दोस्तों गड्ढे में बहुत कूद रही है दोस्तों गाड़ी, इतनी कूद रही है कि भाई मेरी कमर दर्द कर रही है। तो इसीलिए मैं इसे चेंज करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों चेंज करने की ईजिली प्रोसेसिंग मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। ईजी आप घर पे कर सकते हैं, किसी मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं। बस टायर खोलने का अगर आइडिया आपको हो तो दोस्तों बस इजी काम हो जाएगा। फटाफट से दोस्तों इसे निकाल लेते टायर वगैरह को। देन मैं आपको बताता हूँ इसे कैसे निकालना है। चलो तो दोस्तों मैंने इसका शॉक एब्सॉर्बर जो है वो दोस्तों निकाल दिया है। और दोस्तों देख सकते हैं मुझे इसका ऊपर का चेन कवर भी दोस्तों खोलना पड़ा। क्योंकि दोस्तों ये जो चेन कवर है यहाँ से जब दोस्तों बोल्ट हम बाहर निकालते हैं वो दोस्तों बोल्ट बाहर नहीं आ रहा था, चेन कवर को लग रहा था। इसलिए दोस्तों मैंने क्या किया, चेन कवर को सीधा सीधा हटा दिया। देन उसके बाद दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, शॉक एब्सॉर्बर को जाएंगे चेंजिंग की तरफ। लेकिन थोड़ा दोस्तों मुझे यहाँ पे क्लीनिंग करना पड़ेगी। तो दोस्तों तो मैं थोड़ा सा सब कुछ क्लीन करके ले लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ नया शॉक एब्सॉर्बर। ये रहा दोस्तों हमारा ओल्ड और ये रहा न्यू। तो दोस्तों ये जो ओरिजिनल होंडा का जीनियन है इसकी दोस्तों प्राइस आप देख सकते हैं 2000 को मैं आपको दिखा, ये देखिए 2658, 2658 का दोस्तों ये है। और दोस्तों ये रहे उसके दोनों बोल्ट्स शॉक एब्सॉर्बर के। तो दोस्तों फटाफट से करते इसे चेंज, लेकिन उससे पहले करते हैं क्लीनिंग। क्लीनिंग करने के बाद दोस्तों मैं इसे लगा लूँगा, फिर आपको दिखाऊंगा आगे क्या करना है। दोस्तों फाइनली जो है वो शॉक एब्सॉर्बर अपने जगह पे दोस्तों सेट हो चुका है। ये रहा दोस्तों नए वाला। मैं अभी आपको फ्लैश, हमारा न्यू शॉक एब्सॉर्बर इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों मैंने क्लीनिंग कर ली थी, ये देखिए। देन उसके बाद दोस्तों मैंने बिठाया है। अभी दोस्तों टायर फिटिंग चालू है। देन उसके बाद दोस्तों उस साइड का दोस्तों जो चेन कवर है वो चेन कवर मैं लगा दूंगा और मेरा काम जो है सक्सेसफुली हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों इसकी सेटिंग होती है। अब मैं आपको इसकी सेटिंग भी बताता हूँ। इस होल में दोस्तों आपको कुछ डाल लेना है, यानी कि कोई बिट वगैरह हो तो डाल लेना। और इसको जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पे नीचे करेंगे, राइट साइड में घुमा देंगे तो दोस्तों ये सॉफ्ट लिखा हुआ है, सॉफ्ट हो जाएगा सस्पेंशन। और जिस तरह से दोस्तों इसे हम ऊपर कर देंगे तो हमारा जो सस्पेंशन है यहाँ पे हार्ड लिखा हुआ है, ये देख सकते हैं, ये देखिए। तो ये हार्ड हो जाएगा। तो इस तरह से कुछ दोस्तों इसकी सेटिंग्स हैं। तो दोस्तों ये सेटिंग्स हम सॉफ्ट पे रख लेंगे। और दोस्तों फाइनली जो है वो हमारा जो काम था वो हो चुका है। और ओल्ड भी शॉक एब्सॉर्बर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए दोस्तों इसकी कंडीशन। सो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।